275 इको, इसके बारे में बताइए। ये 35 HP का गाड़ी है। अच्छा, ये गाड़ी पूर्णिया से रजिस्टर्ड है, 2400 घंटा चला हुआ है। इसका प्राइस है 3,30,000। 3,30,000। चक्का कितना परसेंट है इसमें? चक्का इसका तो समझिए 25% है, टेलर का चलने वाला टायर है। अच्छा, तो चक्का लगा कितना में दीजिएगा इसको? नया टायर चारों लगता है तो इसका दाम हो जाएगा 3,80,000 रुपये। मोबाइल नंबर बोल दीजिए अपना। 91 622 95 780।